बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर, कैसे हो? ठीक हो? तो व्यूअर, आज हम बात करेंगे तोते के बारे में। जो तोता जांगली क्यों बन जाता है, इस पे आज मुकम्मल बात करेंगे। आपको आज समझाएंगे, आपको हम बताएंगे कि तोता जो है किस लिए जांगली बन जाता है, क्यों बैठ करता है। अब ये तोता मेरे देखें, ये खड़ा हुआ है, देखें कितना बड़ा मुंह निकाल, ये देखें। जांगली जब बन जाता है तो तोता जो है काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है, हमें बैट कर सकता है। क्योंकि तोता एक ऐसी चीज़ है, आप इसकी चोंच देखें तो बिल्कुल इसकी बहुत ही बड़ी चोंच है। आप चेक कर लें, ये जब हमें बैट करेगा, ये देखें कि ये मेरे हाथ से डर रहा है। अभी आप देखें, ये देखें ये कैसे डर रहा है। जो तोता बिल्कुल जंगली होगा, वो बैठ कर रहा होगा, तो वो हो सकता है हमें काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है। हमारे होठ के ऊपर भी हमला कर सकता है, हमारी किसी जगह पर भी वो हमला कर सकता है। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर दें और घंटी के बटन को प्रेस भी कर दें, क्योंकि जो भी मैं ऐसी तोते की वीडियो डालूं, आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह पहुंचती रहे। तो अच्छा व्यूअर, आज बात करेंगे कि तोता जांगली क्यों बन जाता है। असल में कुछ हमारी गलती होती है जिस वजह से हमारा तोता जांगली बन जाता है, जिस वजह से तोता हमारा हमें बैट कर रहा होता है, हमारे हाथ पे नहीं आ रहा होता है। क्योंकि मैं बार बार वीडियो में अपने दोस्तों को ये समझाता हूँ कि तोते के साथ ऐसा तरीका इख्तियार करें जिससे ये जांगलीपन इख्तियार नहीं करे। क्योंकि जब ये जांगली बन जाते हैं, ये हमें बैट करते हैं, ये हमारे हाथ पर नहीं आते हैं, ये हमारे साथ गुस्सा करते हैं। आ जाए मिठू, आ जाएं आ जाएं। ये देखें, तो ये तोते बिल्कुल जो हैं मेरे हाथ के आदी हैं, बिल्कुल ये हैंड टेम तोते हैं। ये देख सकते हैं, जो तोता जांगली होता है वो काफ़ी बैठ कर रहा होता है। मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मिट्टू सजदा करो, मिट्टू, मियाँ मिट्टू, मियाँ मिट्टू। अच्छा, जो जांगली होता है वो इस तरीके से हमारे हाथ पर नहीं बैठता है, वो हमसे डरने लग जाता है, वो हमारे साथ गुस्सा करता है, वो हमें नुकसान पहुंचा सकता है, हमारे बच्चों को नुकसान पहुंचा सकता है। सबसे बड़ी गलती आप जो करते हैं, जो अपने तोते को आप जो हैं पिंजरे के अंदर 24 घंटे बंद करते हैं, सबसे बड़ी गलती हमारी यही होती है। मेरा एक दोस्त था, उसने कहा है कि यार मेरा जो तोते का बच्चा, आ जाए मिट्टू, जो मेरा तोते का बच्चा है तकरीबन 4 मंथ 5 मंथ का हो गया है, वो हमें बैट कर रहा है। ये ऐसे जैसे ये खड़ा हुआ है, देखें। ऐसा तोता कभी भी बैट नहीं कर सकता है, ये हमारी गलती की वजह से बैट करता है। क्योंकि हम इसको टाइम नहीं देते हैं, इसको हैंड टाइम नहीं करते हैं, हम हाथ का आदी नहीं करते हैं, इसलिए जो है तोता हमारा हमें बैट कर रहा होता है। अच्छा, जब ऐसी एज में ये खड़ा हुआ है, मैं इसको पिंजरे के अंदर बंद कर दूंगा तो ज़ाहिर बात है ये जांगली बन जाएगा। क्योंकि ये जांगली नहीं होते हैं, हम खुद इनको जांगली बनाते हैं। क्योंकि ये अभी मेरे पास खड़े हुए हैं, मैं इसको नहीं उठाऊंगा, इसके साथ बात नहीं करूंगा, तो ज़ाहिर बात है ये जांगली बन जाएगा। जो तोता जांगली है, जिस भाई का तोता बैट कर रहा है, अब मेरी बात जो है गौर से सुने। सबसे पहले उसको पिंजरे से बाहर निकालें। आप उसको ऐसा करें, उसको किसी कमरे में रख दें जहाँ पे पंखा लगाया हो, तो वहाँ पे रख दें। एक हफ्ता जो है आप बिल्कुल जो है उस कमरे के अंदर इसको रख दें। क्योंकि ये बैट जो पिंजरे के अंदर होगा, ये पिंजरा है फ़र्द के लिए, इसको ये अपना घर बना लेता है कि ये इसका घर है। क्योंकि जब हम इसको पिंजरे से निकालने के लिए जाएंगे, ये हमें बाइट करेगा, ये हमारे हाथ पर नहीं आएगा, ये हमसे डरेगा। किस लिए? कि ये इसका घर है। जब इस घर के ऊपर हम रखेंगे, ये खुला खड़ा होगा, फिर ये हमें बाइट नहीं करेगा, फिर इसका डर जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तोते का हमने डर ख़त्म करना होता है। क्योंकि इसका ये डर की, क्योंकि ये जब बाइट करता है, ये जांगलीपन इख्तियार करता है, तो डर की वजह से करता है कि ये मुझे नुकसान नहीं पहुंचा दें, ये मुझे कहीं पर मार नहीं दें। तो इसलिए जो है ये जांगली बन जाता है। उसको हाथ पर उठाएं, उसके हाथ के ऊपर हाथ घुमाएं। ये देखें, ये भी तोता है ना, ये देखें, ये देखें। अब मैं इसको नहीं उठाऊंगा, ये पिंजरे के अंदर 24 घंटे बंद रहेगा, तो ज़ाहिर बात है ये हमें बाइट भी करेगा, मेरे हाथ पे भी नहीं आएगा, ये मेरे साथ गुस्सा भी करेगा। अब जो मैं इसको हाथ पे उठाऊंगा, ये मुझे बाइट भी नहीं करेगा, ये मेरे हाथ पर भी आएगा और ये मुझे बाइट भी नहीं कर सकता है। जिस भाई का तोता है जांगली बन गया है, उसका तरीक़ेकार ये है, सबसे पहले आपने उसको जो है, उसके साथ आपने क्या करना है, उसको आपने पिंजरे के बाहर निकालना है। जैसे आप पिंजरे के बाहर निकालेंगे, कोशिश करें हाथ के ऊपर अपनी चीज़ रखें, इनको आप खिलाएं, हाथ के साथ इनके साथ दोस्ती करें। क्योंकि अपने हाथ से ये नहीं डरना चाहिए। इसके साथ जो है ऐसा करें, हाथ पे जो चीज़ इसकी फेवरेट है वो चीज़ रख कर इसको खिलाएं।
इंशाल्लाह आपका तोता जो है ना 10 दिन के अंदर अंदर ये जांगलीपन छोड़ देगा। जांगलीपन इसलिए होता है, ये पिंजरे के अंदर रहता है, जब हम निकालने जाते हैं ये बाहर नहीं आता है, बड़ा सा मुंह निकालता है, जैसे ये देखें, ये ऐसे मुंह निकाल देता है। ये भी तोता है, देखें, ये देखें, ये देखें। जो अब मैं इसको नहीं उठाऊंगा तो इसका वही हाल होगा जैसे जांगली होता है। आप इसको हाथ पे चीज़ें रख के खिलाएं, इसको बाहर छोड़ें, इंशाल्लाह आपका तोता 1 हफ्ते के अंदर अंदर, 10 दिन के अंदर अंदर ये बैट करना छोड़ देगा। बैट इसलिए करते हैं, तोता डर जाता है, डर की वजह से बैट कर रहा होता है। ये छोटा बच्चा है यार, इसको आप देखें, क्या इसकी एज है अभी बैट कर सकता है? ये कभी भी बैट नहीं कर सकता है, लेकिन इसको हम जांगली खुद बनाते हैं, खुद हम इनको जांगली बनाते हैं, जिस वजह से ये हमें बैट कर रहे होते हैं। इसको पिंजरे से बाहर निकालें, इसके ऊपर हाथ घुमाएं, इसको हाथ से चीज़ें खिलाएं, तो इंशाल्लाह आपका तोता 1 हफ्ते के अंदर ये जांगलीपन छोड़ देगा। तो व्यूअर, मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूँ आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह पहुँचती रहे। अस्सलाम वालेकुम।